प्रकृति हमें क्या देती है? आइए प्रकृति के इस उपकार को एक सुंदर कविता के माध्यम से हमारे मनोभाव में संजोए। देश हमें देता है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। सूरज हमें रोशनी देता, हवा नया जीवन देती है। भूख मिटने को हम सबकी, धरती पर होती खेती है। औरों का भी हित हो जिसमें, हम ऐसा कुछ करना सीखें। गर्मी की तपती दोपहर में पेड़ सदा देते हैं छाया, सुमन सुगंध सदा देते हैं, हम उनको वाणी दे। पिछड़ गए जो उन्हें बढ़ाए, समरसता का भाव जगा दे। हम मेहनत के दीप जलाकर नया उजाला करना सीखें। इस प्रकार हम प्रकृति से सीख प्राप्त कर परहित कर सकते हैं। हम मनुष्य पृथ्वी पर अनेक उत्पात आघात करते हैं, किंतु वह न तो किसी से प्रतिशोध लेती है और न ही शोकातुर होकर विलाप करती है। पृथ्वी से मिली सीख यह है कि धीर पुरुष दूसरे की विवशता को समझकर न तो धैर्य खोए और न ही किसी पर क्रोध करे। हमें साधकों को भी अपना स्वभाव स्वच्छ, शुद्ध, मधुर भाषी, पवित्र रखना चाहिए।